Hi guys, a very good evening to all of you. So recently today, the data for the consumer price index, the retail inflation for India was released, whereby hamara jo retail inflation hai, the consumer price index based inflation has reached 7%. Uske saath saath ek aur data release kiya jata hai, known as the index of industrial production. But what we have seen of an exam point as well, we focus only on the CPI data, but we do not consider the industrial index of industrial production. So what I have thought today is we are going to talk about several other measures as well as tools that are required, that are used in order to find out the performance of the industries. Now, industries, as you all know, is a very major component for a country's ग्रोथ एंड डेवलपमेंट. अगर आपकी इंडस्ट्रीज नहीं अच्छे परफॉर्म कर रही हैं, देन देयर आर लेस चांसेस दैट यू आर गोना गो टू दैट टॉप पोजीशन, राइट? डेवलप्ड नेशन की कैटेगरी तक जाना मुश्किल हो जाएगी. सो देयरफॉर टुडे इन दिस वेरी वीडियो वी आर गोना टॉक अबाउट द वेरियस टूल्स एंड पॉलिसीज एंड मेजर्स दैट आर रिक्वायर्ड इन ऑर्डर टू मेजर द परफॉर्मेंस ऑफ द इंडस्ट्रियल सेक्टर. सो विदाउट एनी डिले लेट्स गेट स्टार्टेड. Also, in case if you have not downloaded our app, you can do so by going on to the Google Play Store. Bahut baar maine bata chuki hu and I have emphasized a lot all of the previous year question papers as well as daily quizzes, topper strategies are uploaded on this app. So what are the various tools that are required to measure the performance of the industry? So basically there are four major tools. The first, as I've already mentioned, is the Index of Industrial Production, IIP. The second talks about the Index of 8 Core Industries. Third, Annual Survey of Industries. And finally, we have the Purchasing Managers Index. अब जब भी आप newspapers में पढ़ते होंगे, you must have heard of all of these. But कई बार हम क्या करते हैं? We just ignore and we move forward. So the entire objective of today's lecture is to understand what are these indexes, kaise ye calculate hote hain, what is the objective behind all of them, and so that next time whenever you read the newspaper, you are well versed with the concepts and you are in a much better position to understand kis mein kya kya hai. Now let's first talk about industries. As you all know, industries is one of the major component of our economy. अगर आप GDP को divide करने की कोशिश करो, then GDP can be categorized into three major sectors. The first is the primary sector that talks about agriculture and agricultural allied activities. Then we have the industrial sector that talks about manufacturing, which processes the raw materials, the inputs from the primary sector in order to process into certain goods. And finally, we have the tertiary sector that talks about the services. Ab jo industrial sector, if we talk about their contribution, then they contribute around 20% to the GDP of our country. And these are very important. If you are domestically resilient, if you are able to make and produce manufactured goods in your own country, then you have a strong hold on your entire economy. It is well said that if a country is an industrial-led economy, then that country will go further, because with industrialization, you not only reduce the level of unemployment, you also create new jobs, plus the economy as a whole grows. ठीक है? तो industry की importance इतनी है और उसको measure करने के लिए कुछ ऐसे tools हैं जिसके बारे में हम एक के बाद एक जानने की कोशिश करेंगे. So the first and foremost is the index of industrial production. Ab index of industrial production kya hai? So it is basically an economic tool, ek statistical tool keh sakte ho, that measures the industry's performance. Kya industry ki performance hai? Usko measure karti hai index of industrial production. Theek hai? And it basically talks about the short-term changes. Since these data are released every month, every month with the data of CPI, IIP ki bhi data release ki jati hai, and therefore that it talks about the short term changes in the volume of
प्रोडक्शन ऑफ इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स. तो इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट्स का एक बास्केट लिया है, सिमिलर टू दैट ऑफ सीपीआई एंड डब्ल्यूपीआई, जहां पे हम एक बास्केट ऑफ गुड्स को लेते हैं एंड देन बेस्ड ऑन दैट वी ट्राई टू आइडेंटिफाई और फाइंड आउट वॉट चेंजेस हैव आर मेड एंड वॉट इज द लेवल ऑफ इन्फ्लेशन विथ यूज बाय यूजिंग दिस आईआईपी. वी आर ट्राइंग टू फाइंड आउट वॉट आर द शॉर्ट टर्म चेंजेस इन द वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन. लास्ट मंथ कितना प्रोडक्शन हुआ, इस मंथ कितना प्रोडक्शन हुआ एंड लास्ट टू लास्ट ईयर के लास्ट मंथ में कितना प्रोडक्शन हुआ. तो ऑल ऑफ दीज डेटा, वॉट इज द वॉल्यूम, क्वांटिटी कितनी प्रोड्यूस हुई इकोनॉमी में, उसको दर्शाता है दिस आईआईपी. ठीक है, एज आई हैव मेंशन्ड, इट इज अ मंथली डेटा दैट इज रिलीज्ड बाय एनएसओ. पहले 1951 में जब सीएसओ दैट स्टैंड्स फॉर सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑफिस, which is now renamed as National Statistical Office, usually publish, compiles and publish the data for IIP, and it is a monthly data that is released every month. Now, what are the sources of data? NSO kahan se data uthata hai in order to make this estimate, this index? So these data are taken from various agencies, ministries plus their departments, sub departments, and it is taken from 14 such ministries. As you all know, in sare ministries se jahan pe production related koi bhi information hai wahan se data liya jata hai, and based on that data, so it is a secondary data, kyunki primary research nahi kar rahe ho, you are taking data from several other departments, ministries, wahan se aap data utha rahe ho, and then you are trying to make the index of industrial production. ठीक है, now what is the base year? As you all know, जब भी indexes calculate किए जाते हैं, base years होते हैं. आप उस base year से फिर compare करते हो कितना growth हुआ, कितनी production हुई, कितना inflation है. So we compare based on a base year. So the base year for IIP is 2011 and 12. तो जब भी ऐसे कोई भी इंडेक्सेस हो, फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट यू शुड नो कि कौन पब्लिश करता है इन डेटा को, हु कंपाइल्स एंड पब्लिशेस दिस डेटा, वेदर इट इज एनुअल डेटा और अ मंथली डेटा, एंड थर्डली व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव ऑफ द डेटा एंड द बेस ईयर. तो ये चार चीजें आपको पता होनी चाहिए. अब इस इंडेक्स की क्लासिफिकेशन देख लेते हैं. सो इफ यू लुक एट द क्लासिफिकेशन विच इज गिवन आउट हियर, तो आप देख सकते हो कि आई आई पी के जो डेटा हैं उसको आप दो तरीके से कैलकुलेट कर सकते हो. द फर्स्ट इज सेक्टर बेस्ड, जहाँ पे यू टॉक अबाउट द ब्रॉड सेक्टर्स, सेक्टर सच एज द माइनिंग सेक्टर, माइनिंग एंड क्वारिंग रिलेटेड सेक्टर, जहाँ पे आप जमीन को खोद के निकालते हो माइनिंग में, राइट. देन वी हैव द मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर एंड थर्डली द इलेक्ट्रिसिटी सेक्टर. सो बेस्ड ऑन सेक्टर it can be categorized into three major broad based sectors, mining, manufacturing and electricity. aur ye inke weightage hain jab bhi aap iip calculate karte ho. to iip calculate karne ke do tarike, first sector based, second use based. use based mein kya aate hain, so these are the use based components. iske basis pe you try to find out the value of iip, index of industrial production. यूज बेस में क्या क्या आएंगे, प्राइमरी गुड्स, कैपिटल गुड्स, इंटरमीडिएट गुड्स, कितने आपके इंफ्रास्ट्रक्चर या कंस्ट्रक्शन गुड्स हैं, कंज्यूमर ड्यूरेबल्स एंड कंज्यूमर नॉन ड्यूरेबल्स. तो ये सारे गुड्स के बेसिस पे यू ट्राई टू आइडेंटिफाई व्हाट शुड बी द वॉल्यूम ऑफ प्रोडक्शन, कितने प्राइमरी गुड्स की प्रोडक्शन है, कितना कैपिटल गुड्स की है. कुछ गुड्स ऐसे होंगे जो ना ही बेसिक रॉ मटेरियल्स होंगे ना ही फाइनल प्रोडक्ट्स होंगे, वो इंटरमीडिएट लेवल पे होंगे, वर्क इन प्रोग्रेस वाले, वो आपके इंटरमीडिएट गुड्स हो जाएंगे. कुछ कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट्स होते हैं, रोड की कंस्ट्रक्शन हो गई, वो रिलेटेड गुड्स कितने हैं. जो ड्यूरेबल गुड्स हैं जो बहुत थोड़े लंबे टाइम के लिए चलते हैं, इलेक्ट्रॉनिक गुड्स, वो आपके यहाँ आ जाएंगे, एंड सर्टन नॉन कंज्यूमर ड्यूरेबल गुड्स. ठीक है, तो ये है क्लासिफिकेशन. नाउ क्वेश्चंस कैसे आते हैं एग्जाम में, सो इफ यू लुक एट द क्वेश्चन पेपर्स ऑफ नॉट ओनली आरबीआई रेगुलेटरी एग्जाम्स बट अदर एग्जाम्स एज वेल, आपको वहां दिखेगा द क्वेश्चन विच इज आस्क्ड इज दे आस्क यू द highest weightage or the lowest weightage of the components of sector base. इसमें अगर आप देखोगे the manufacturing sector, the manufacturing sector has the highest weightage in the calculation of IIP. If we talk about use based, अगर आप use based method को use करते हो
then it is the primary goods that has the highest weightage in the calculation of IIP. तो ऐसे questions पूछे जाते हैं. और अगर आप least की बात करो, it is electricity. I hope this is clear. Now, if we talk about significance, क्यों calculate किया जाता है IIP? So, IIP is very useful. It is very useful data because it talks about the entire industry, उसकी कितनी production है. So, these datas are basically used by the government, other ministries, as well as by RBI in order to have some policy decision, in order to decide upon certain things. So, RBI भी देखती है कि कितना हमें policy rate रखना है based on several factors. So, एक factor जो वो consider करती है, that is IIP, because it has to make policy decisions and these decisions are made based on data and one of the data is IIP. उसके अलावा अब हमारा जो जी डी पी की डेटा आती है, इट टेक्स टाइम टू बी कैलकुलेटेड बिकॉज दे आर सो मेनी थिंग्स टू बी इंक्लूडेड. सो दिस आई आई पी डेटा इज वन ऑफ द कॉम्पोनेंट दैट इज यूज इन ऑर्डर टू कैलकुलेट एनी काइंड ऑफ क्वार्टरली और एडवांस जी डी पी एस्टिमेट्स. अगर आपको एस्टिमेट पता करना है कि लास्ट क्वार्टर में वॉट वॉज द वैल्यू ऑफ जी डी पी, वॉट वॉज जी डी पी फॉर इंडिया, देन यू कैन कैलकुलेट इट बाई यूजिंग द IIP, क्योंकि इंडस्ट्रियल सेक्टर की जितने भी कॉम्पोनेंट्स हैं सारे इंडस्ट्रियल का वो आपके पास आ जाएगा. सो इट इज बेसिकली कंपोजिट इंडेक्स बोल सकते हो. इट इज लाइक अ कंपोजिट इन द सेंस पूरी इंडस्ट्री का डेटा आपको यहाँ IIP के थ्रू मिल जाएगा. ठीक है, एंड लेट्स टॉक अबाउट नेक्स्ट. द नेक्स्ट इज इंडेक्स ऑफ 8 कोर इंडस्ट्रीज. अब IIP सिंस talks about the entire industries, अगर हम उसमें 8 core industries की बात करें तो उसका composition 40.27% है. That means index of 8 core industries is a subset. वो एक subset है हमारा IIP का. ठीक है, तो IIP का 40% comprises of the 8 core industries. अब देखो, बहुत सारे ऐसे industries हैं that are very crucial and important. जैसे आपको पता होगा कि RBI PSL लेकर आता है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग. कुछ सेक्टर्स को प्रायोरिटी बेसिस पे सेलेक्ट किया है, दैट इज वेरी मच इंपॉर्टेंट फॉर द ग्रोथ एंड डेवलपमेंट ऑफ आर कंट्री. सिमिलरली इन केस ऑफ इंडस्ट्रीज देयर आर सर्टेन क्रूशियल सेक्टर्स जिसको आइडेंटिफाई करके बोला जाता है 8 कोर इंडस्ट्रीज. दीज आर नोन एज कोर इंडस्ट्रीज एंड दीज आर 8 इन नंबर एंड दिस इज द लिस्ट ऑफ द 8 कोर इंडस्ट्रीज जहां पे refinery, petroleum refinery products, electricity, steel, coal, crude oil, natural gas, cement as well as fertilizers are included in the core industries. ठीक है, 8 core industries में ये चीजें included हैं. Now this talks about, this is considered as the barometer of the industrial performance. अगर आप इस data को follow करोगे then as a whole you can say that what is the performance of the industry. Industry की performance जाननी है, 8 core सेक्टर की परफॉर्मेंस देख लो, उससे आपको पता चल जाएगा कि इंटायर इंडस्ट्री की क्या परफॉर्मेंस है. एंड दैट्स द रीजन व्हाई इट इज सेड दैट द इंडेक्स ऑफ 8 कोर इंडस्ट्रीज इज द बैरोमीटर ऑफ द इंडस्ट्रियल परफॉर्मेंस. एज यू ऑल नो, बैरोमीटर आप सबने पढ़ा होगा अपने 8, 9, 10 में. इट इज एन इंस्ट्रूमेंट दैट इज यूज टू मेजर द एटमोस्फेरिक प्रेशर, एनी चेंजेस इन द एटमोस्फियर. Similarly, any changes in the industry is measured by the index of 8 core industries. ठीक है, सिंपल था. अब यहाँ पे questions कैसे पूछे जा सकते हैं, सेम वेटेज के ऊपर क्वेश्चन पूछा जाता है. एंड दिस इज एज यू कैन सी द हाइएस्ट वेटेज इज ऑफ द रिफाइनरी प्रोडक्ट्स, पेट्रोलियम वगैरह रिलेटेड रिफाइनरी प्रोडक्ट्स की सबसे ज्यादा वेटेज है अराउंड 28% एंड द लीस्ट इज फर्टिलाइजर्स. और ये जो डेटा है इट इज अरेंज इन एन डिसेंडिंग ऑर्डर, सबसे ज्यादा ऊपर है. एंड यू नीड टू रिमेंबर द नेम ऑफ ऑल दिस 8 सेक्टर्स, दीज आर वेरी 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 इंपॉर्टेंट, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं. देर कैन बी अ क्वेश्चन विच ऑफ द फॉलोइंग इज इन असेंडिंग ऑर्डर और डिसेंडिंग ऑर्डर बेस्ड ऑन द वेटेज, देन यू शुड बी नोइंग सबका कितना, वॉट आर द नेम्स ऑफ द सेक्टर एंड वॉट इज द एस्टिमेटेड और द एवरेज वेट ऑफ ऑल दीज. ठीक है, अब नेक्स्ट चलते हैं. The third talks about annual survey of industries, ASI. ये बहुत लोगों ने नहीं सुना होगा. अगर हम इसकी बात करें, this talks about the entire data related to the organized sector.
तो इंडस्ट्रियल सेक्टर को अगर आप डिवाइड करो, देर कैन बी दी ऑर्गेनाइज सेक्टर एंड दी अनऑर्गेनाइज सेक्टर. अनऑर्गेनाइज वो जहाँ के हमें डेटा हमारे पास नहीं है. ऐसे ही दो चार लोग मिलके, या फिर ऐसे मान लो कुछ ऐसे एम्प्लॉयज जो पर डे बेसिस पे काम कर रहे हैं, ठीक है, जो ठेकेदार अपने साथ लेकर काम कर रहे होते हैं. सो दीज आर अनऑर्गेनाइज सेक्टर. सर्टन एम्प्लॉयर्स एंड एम्प्लॉयज आर सच विच आर ऑर्गेनाइज. तो उन ऑर्गेनाइज इन द सेंस दे आर रजिस्टर्ड अंडर सम एक्ट, दे आर गवर्न बाय सर्टन लॉज एंड रेगुलेशन. दीज आर नोन एज द ऑर्गेनाइज सेक्टर. अगर हम बात करें एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज, बेसिकली इट इज अ काइंड ऑफ सर्वे दैट इज डन एनुअली. पर इसको कैलकुलेट करने के लिए एटलीस्ट 2 years टाइम इज टेकन इन ऑर्डर टू कैलकुलेट द डेटा ऑफ द एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज. एंड इट इज ऑल्सो सेट एज द प्रिंसिपल सोर्स, द मेन सोर्स ऑफ इंडस्ट्रियल स्टैटिस्टिक्स. इंडस्ट्री रिलेटेड आपको कुछ भी जानना है, स्पेसिफिकली फॉर द ऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर, जितना भी मैन्युफैक्चर हो रहा है, द ऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर का ये कॉम्प्रिहेंसिव डेटा है दैट इज गिवन बाई द एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज. इसको कौन पब्लिश करता है, हु कंपाइल्स एंड पब्लिशेस दिस? सेम, इट इज बींग पब्लिश्ड एनुअली बाई नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस अंडर द मिनिस्ट्री ऑफ स्टैटिस्टिक्स एंड प्रोग्राम इम्प्लीमेंटेशन. तो मोस्पी के अंदर CPIB मोस्पी कर रही है, IIP भी मोस्पी कर रही है, एंड इवन द एनुअल सर्वे ऑफ इंडस्ट्रीज इज डन बाय मोस्पी. तो आपको ये याद रखना बहुत जरूरी है. क्वेश्चंस कैन बी आस्क्ड कि कौन पब्लिश करता है, एंड दीज आर पब्लिश्ड एनुअली. एक साल बाद ही इसकी डेटा को रिलीज किए जाती है. अब इसमें कौन कौन से इंडस्ट्रीज कवर किए जाते हैं? एज आई हैव मेंशन ऑल द ऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर्स दैट आर. सो कौन कौन आएंगे ऑर्गेनाइज में, कौन कौन होंगे? All the factories that are registered under the Factories Act of 1948. So, 1948 के अंदर जो भी जितने भी factories हैं, अगर वो registered हैं, then they will be surveyed for the purpose of this ASI. ठीक है? अब इसमें कौन कौन सी factories आ जाती हैं? If you are working with power, अगर electricity use करके आप काम कर रहे हो, and if a factory has 10 plus members, then you will be considered as a factory under the Factories Act. Second, if you are not working with power, then 20 plus members are required in that factory, in that place, in that establishment to be called as a factory. The factory ki definition alag hai. I'm just giving you an additional information here. Ye itna important nahi hai, but yes, if you are studying for industrial law, labor law, wahan pe ye cheeze bhi important ho jati hai, but abhi ke liye, since we are specifically focused on the regulatory exams, वहाँ पे you should know and understand that all those factories that are registered under Section 2N of the Factories Act are covered under the ASI. Then we have the registered BD and cigarette manufacturing establishments. ये भी इनका भी एक act है, which is not important obviously, but ये भी cover किए जाते हैं. Thirdly, all electricity undertakings that generate, transmit and distribute electricity are also covered under this ASI. ठीक है? Next, what all are not covered? The unorganized sector is not covered. Apart from that, unorganized को हटाने के बाद भी there are certain sectors which are organized in a very good way, but these are not included in this survey. क्या क्या है? Obvious is the defense. Defense को include नहीं किया गया है. उसकी डेटा को आप इंडस्ट्री के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं देखते, दैट इज एंटायरली डिफरेंट. दैट इज द बैकबोन ऑफ योर कंट्री, राइट? उसके अलावा वी हैव द ऑयल स्टोरेज एंड डिस्ट्रीब्यूशन डिपो, वहां से इंफॉर्मेशन लेना बहुत मुश्किल हो जाती है. देन वी हैव डिपार्टमेंटल यूनिट्स, रेलवे की वर्कशॉप्स ले लो, गवर्नमेंट की मिंटिंग जहां पे कॉइन्स मिंट होते हैं, वो सेक्टर नहीं इंक्लूड किया जाता. सैनिटरी वाटर सप्लाई एंड गैस स्टोरेज, दीज ऑल एस्टैब्लिशमेंट्स और यूनिट्स आर नॉट इंक्लूडेड अंडर द ASI. अब आ जाता है कि अगर ऑर्गेनाइज सेक्टर की डेटा को हम ASI बोल रहे हैं, हु कैलकुलेट्स और आइडेंटिफाइज द अनऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर? तो एनी डेटा दैट इज रिलेटेड टू दिस सेक्टर दैट इज द अनऑर्गेनाइज, दीज आर ऑल्सो पब्लिश्ड बाय NSO ओनली, NSO नेशनल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस.
फुल फॉर्म याद होने चाहिए आपको, ही पब्लिश करती है एंड इट इज पब्लिश्ड आफ्टर एवरी 5 years, क्योंकि डेटा मिलना बहुत मुश्किल होता है. इट इज वेरी डिफिकल्ट टू गेट डेटा रिलेटेड टू द अनऑर्गेनाइज सेक्टर एंड दैट्स द रीजन व्हाई एनएसओ ट्राइज टू कैलकुलेट एंड फाइंड डेटा रिलेटेड टू द अनऑर्गेनाइज सेक्टर बट आफ्टर एवरी 5 years. 5 years में अनऑर्गेनाइज मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर के लिए डेटा रिलीज की जाती है एंड फॉर द ऑर्गेनाइज सेक्टर इट इज रिलीज एवरी ईयर एनुअली. ठीक है, अब ASI के थ्रू, इस सर्वे के थ्रू क्या व्हाट इज द इंपॉर्टेंस ऑफ दिस सर्वे. सो दिस सर्वे प्रोवाइड सर्टन वेरी इंपॉर्टेंट इंडिकेटर्स, इंडिकेटर्स सच एज कितना कितने फैक्ट्रीज हैं, हाउ मेनी नंबर ऑफ फैक्ट्रीज आर वर्किंग इन इंडिया, उसके अलावा व्हाट इज द लेवल ऑफ प्रोडक्शन, एम्प्लॉयमेंट कितना है, वेजेस कितना आप पे कर रहे हो, व्हाट इज द अमाउंट ऑफ कैपिटल दैट इज इन्वेस्टेड इन अक्रॉस ऑल द फैक्ट्रीज इन द कंट्री, व्हाट इज द total capital formation in the country and what is the ratio of the input, the raw materials that you are feeding into the factory and what is the output that you are getting. So all of these data, all of these indicators could be find out from this survey. ठीक है, तो ये इसकी importance है. ASI क्यों survey किया जाता है, सो दिस इज बेसिकली कंडक्टेड इन ऑर्डर टू फाइंड आउट डेटा रिलेटेड टू द नंबर ऑफ फैक्ट्रीज, द प्रोडक्शन लेवल, द एम्प्लॉयमेंट लेवल, द वेज लेवल. सो ऑल ऑफ दीज डेटाज आर कैलकुलेटेड यूजिंग दिस ASI. आई होप क्लियर हुआ होगा आपको. नाउ लेट्स टॉक अबाउट द लास्ट इंडिकेटर दैट इज द परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स. ये भी न्यूज में बहुत बार आता है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है बट यू शुड अंडरस्टैंड सो दैट while you're reading the newspaper you are able to understand ki bol kya raha hai, what does it talks about. So this purchasing managers index, yahan pe basically they try to talk about what is the economic condition related to the businesses, business condition kya hai. Theek hai, so as mentioned here it is an economic indicator that talks about the economic health of all the private organizations working. इंडिया में जितने भी प्राइवेट ऑर्गेनाइजेशन है या जितने भी कंपनीज हैं उनका सर्वे किया जाता है एंड दैट इज अ मंथली सर्वे. अ मंथली सर्वे इज कंडक्टेड ऑफ ऑल द प्राइवेट कंपनीज इन इंडिया इन ऑर्डर टू फाइंड आउट द इकोनॉमिक हेल्थ ऑफ दीज इंडस्ट्रीज, ऑफ दीज कंपनीज. ठीक है, तो प्राइवेट सेक्टर कैसा परफॉर्म कर रही है, हाउ आर पीपल रिस्पॉन्डिंग, वॉट इज द परसेप्शन एट द लेवल ऑफ the कंज्यूमर्स, कैसे लोग देख रहे हैं कि बिजनेस ग्रो करेगा, कॉन्ट्रैक्ट करेगा, क्या करेगा. ऑल ऑफ दीज डेटाज, ऑल ऑफ दीज इंफॉर्मेशन इज अवेलेबल बाई यूजिंग दिस मंथली परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स. तो मंथली इसको कैलकुलेट किया जाता है और ये जो PMI नंबर है इट रेंजेस फ्रॉम 0 to 100, 0 to 100 के बीच में है. अगर आपको 50 एंड अबव, इफ योर PMI, सपोज PMI फॉर इंडिया इज 52, just an example, that means there is expansion. Or similarly, ye fir aap compare karte ho, theek hai, agar 50 se below hai, if it is less than 50, that means there is a contraction in the economy. Hamara jo economic activity hai, business economic activity, that has contracted if your PMI is less than 50. What if the PMI is 50 dot 50? If your PMI is dot 50, that means that there is neither contraction nor expansion, your economy is idle. जितना पिछले टाइम था उतना अभी है. There is no growth, neither a decrease nor an increase. तो you need to try what you, but as a country as a whole, we should try and we should be happy when the PMI number is more than 50 because it shows that your economy is growing, your private sector is growing. सिमिलरली जितने भी प्राइवेट इंडिविजुअल्स हैं, कंपनीज, बिजनेसेस, दे लुक अप टू दिस PMI इंडेक्स इन ऑर्डर टू गॉच द एंटायर बिजनेस कंडीशन, कि करंट फ्यूचर बिजनेस कंडीशन क्या होंगे रिलेटेड टू द कंपनी, सो दैट दे कैन यूज दिस इंफॉर्मेशन इन ऑर्डर टू कम अप विथ सर्टन पॉलिसी डिसीजंस. और ये डिसीजंस बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं किसी भी कंपनी के लिए, उनके एनालिस्ट और इन्वेस्टर के लिए. सपोज PMI इंडिया की लास्ट मंथ 55 थी और इस महीने की PMI मान लो सपोज 58 हो गई, तो इससे क्या पता चलता है, इससे पता चलता है दैट द इकोनॉमी इज ग्रोइंग, बिजनेस कंडीशंस आर मोर फेवरेबल एंड देयरफॉर वी शुड इन्वेस्ट इन इंडिया बिकॉज
आगे और ज़्यादा इम्प्रूवमेंट देखने को मिलेगा। ठीक है, तो ये होता है हमारा परचेजिंग मैनेजर्स इंडेक्स। एंड हु कंपाइल्स द डेटा? तो दिस डेटा इज कंपाइल्ड बाय IHS मार्केट विच इज अ पार्ट ऑफ S&P ग्लोबल एंड दे कंपाइल दिस डेटा फॉर मोर देन 40 इकोनॉमी। सो ग्लोबली PMI इंडेक्स कैलकुलेट किया जाता है, इंडिया के लिए भी कैलकुलेट किया जाता है। ठीक है, तो ये आपको याद होना चाहिए, व्हाट डज अ PMI अबव 50 एंड बिलो 50 मींस। सो दिस वाज ऑल फॉर टुडे, यही था जो मैं आपसे डिस्कस करना चाहती थी। एंड दीज आर इम्पॉर्टेंट टू बी अंडरस्टूड बिकॉज एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, नहीं भी पूछे जाते इफ यू आर रीडिंग द न्यूज़पेपर, तो आपको बहुत ज़्यादा आसानी होगी। I hope you like the session. In case of any doubt, you can write it down in the comment section. Till then, take care and bye-bye.